गाइस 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 यहाँ पे बारिश हो रही है। देखे मैं जाके दिखाता हूँ। अरे देखे क्या हुआ? आवाज नहीं आ रही। ओए गाइस मोबाइल गिरा है। बट आप मौसम मुझे बता दें कैसा मौसम है। मैं आप 10x कर दिखाता हूँ। मुझे आपको नजर नहीं आ रहा। बहुत तेज बारिश हो रही है। चलो अंदर चलो भाई। मंदिर आ गए। गाइस हम अंदर आ गए। इससे पूछे क्यों? क्यों? कि बाहर बारिश हो रही है बहुत गंदी। गुड़ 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 गिड़ गुड़ गिड़ हो जा रही है, इसलिए हम अंदर आ गए। ये मैंने दिखाना था। नानी एक मिनट हो रही है। ओह नो वे गाइस, आपको नजर आ रहे हैं कतरे? बस आपको ऊपर बिजली भी कड़की भी, बिजली भी कड़की भी नजर आएगी अभी। आई ना थोड़ी सी, थोड़ी थोड़ी हो रही है आज, क्योंकि रात को ज्यादा होती है। रात को बहुत गुड़ होती है। स्पीड बढ़ रही है गाइस। आपको पहले आवाज नहीं आ रही होगी, लेकिन अब मैं पूरा भीग रहा हूँ। नो गाइस आप ये देख सकते हैं, हाथ गीला हो गया क्योंकि मौसम आज जितने टाइम पढ़ाने वाली। और हमारे मम्मा पापा भी हॉस्पिटल गए हैं। अभी जो भी एरोप्लेन होंगे उनके लिए बहुत मुश्किल है। हाँ। ओए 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 गुड़ी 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 बुरी एरोप्लेन आ रहे हैं। अभी कल ना, आज 17 है, कल 16 था। अरे तेज होगी बारिश। तो वो हुआ था, प्लेन क्रैश हुआ था हाईवे पे। तो आज जो भी जितने भी प्लेन हैं वो सही सलामत रहे। वो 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 कैमरा वो गजब वो देखे। ओ पानी भर गए। ओ नो वे गाइस, ये बारिश के कतरे मतलब इतनी गंदी कौन होगी आज कि मैं यहाँ पे, हम अंदर है, अंदर भी बारिश के कतरे। मतलब मैं आपको क्या बताऊं, और इतनी ठंडी बारिश है। ओए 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 ओए। अल्लाह हाफिज़।